रहमान अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम है मोहम्मद साइम और आप देख रहे हैं साइम डार इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स। दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आप किस तरह से एक सीलिंग फ़ैन को बंद कर सकते हैं। दोस्तों, पिछली वीडियो में मैंने बताया था कि हम किस तरह से एक सीलिंग फ़ैन को ओपन कर सकते हैं। इस वीडियो में दोस्तों मैं बताऊँगा कि इस सीलिंग फ़ैन को हम किस तरह से बंद कर सकते हैं। दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले हम नए आने वाले दोस्तों से गुजारिश है कि मेरा चैनल डार इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद बेल के आइकन पर दबाकर ऑल नोटिफिकेशन पर क्लिक कर लें ताकि आपको मेरी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल सके। दोस्तों, वीडियो पसंद आने की सूरत में से ज़्यादा दोस्तों के साथ शेयर करें और लाइक करें। चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों, सबसे पहले ये एक फ़ैन की मोटर है, इंडक्शन मोटर है। दोस्तों, इसको सबसे पहले आपने फ़ैन का ये लेना है कवर ऊपर वाला और इन वायर्स को इसके अंदर डालना है। अंदर डालने के बाद दोस्तों आपने इसको ऊपर से दबा देना है। अगर फिट ना हो ये तो दोस्तों मुकम्मल बैठ चुका है, अगर ना हो तो आपने हथौड़ी की मदद से इसको ऊपर से ठोकर लगाकर अच्छी तरह से फिक्स कर लेना है इसके बैरंग को। दोस्तों, इसके बाद आपने इस वाले रॉड को ऊपर लगाना है। दोस्तों, इन वायर्स को आपने इस होल से बाहर निकाल लेना है और इसको आपने टाइट करना है। ये देखिए मैं टाइट कर रहा हूँ। दोस्तों, आपने इन वायर्स के ये ओपन कर लेना है ट्विस्ट। दोस्तों, अब आपने इसको अच्छी तरह से टाइट कर लेना है। दोस्तों, मैंने इसको अच्छी तरह से टाइट कर लिया है। अब आपने इसको पर इस वाले नट को लगा देना है। ये देखिए दोस्तों, इसको आपने स्क्रू रेंच की मदद से टाइट कर लेना है। ये देखिए दोस्तों, इसको मैं टाइट कर लेता हूँ। देखिए दोस्तों, इसको मैंने टाइट कर लिया है। इसके बाद दोस्तों वो बारी आ जाती है इसके निचले वाले हिस्से की। दोस्तों, इसके निचले वाले हिस्से को आपने लगाना है। इसके बाद दोस्तों इसके निचले वाले हिस्से को लगाना है। इसके बाद दोस्तों ये देखेंगे कि इसका नीचे वाला हिस्सा है। दोस्तों, ये जब हमने इसको ओपन किया था तो इसके अंदर ये पतरी थी। ये देखें, इसको हम नीचे की तरफ कर लेंगे ताकि ये इस रुकावट ना बने। बैक में शॉफ्ट को इसके अंदर अच्छी तरह से फिक्स हो जाए और इस पतरी की वजह से रुकावट ना आए। देखें दोस्तों, इसको मैंने नीचे कर लिया है। अब दोस्तों, पिछली वीडियो में मैंने बताया था कि किसी भी फ़ैन को ओपन करने के लिए इसको निशानी लगाते हैं। इस निशान को अपने जगह रखना है आमने सामने और इसको आराम से आपने इसके अंदर रखना है। दोस्तों, इसके अंदर मोटर को आपने रखने के बाद आपने सिंपली हैमर की मदद से इसको बिठाना है। दोस्तों, मैं हैमर की मदद से देखें दोस्तों इसको दोस्तों आपने हैमर की मदद से हैमर इस जगह मारना है। अगर आप किसी और जगह मारेंगे, इस जगह मारेंगे तो इसका टूटने का खदशा है। ये देखें दोस्तों, इसको मैंने अच्छी तरह से ये आपने इस जगह से देखना है। जिस जगह से नहीं फिट उस जगह से आपने हल्की सी
जोड़ लगाकर फिक्स कर लेना है। दोस्तों ये मुकम्मल हर जगह से फिट हो चुका है दोस्तों। अब हम इसके इन स्क्रूज को टाइट कर लेते हैं। दोस्तों आपने थोड़ा सा टाइट करना है, पहले फुली टाइट नहीं करना, सारे स्क्रूज को लगाकर फिर उसके बाद आपने इसको फुली टाइट करना है, नहीं तो आपकी इस ऊपर वाले कवर का बैलेंस आउट हो जाएगा। क्या दोस्तों इसको भी आप दोस्तों बारी बारी आपने इन तीनों स्क्रूज को टाइट कर लेना है। देखिए दोस्तों इस स्क्रू को मैंने टाइट कर लिया है। इसको भी टाइट कर लिया है दोस्तों। आपने इसको भी अच्छी तरह से टाइट कर लेना है। ये देखिए दोस्तों टाइट करने के बाद आपने चेक करना है कि ये बिल्कुल अच्छी तरह से फ्री है, सही क्यों में दोस्तों ये तो बिल्कुल फ्री है। इसके बाद दोस्तों एक कलर की दोनों वायर कैपेसिटर की होती हैं और दूसरी एक मेन करंट की। दोस्तों इनको मैं कैपेसिटर इसके साथ अटैच कर लेता हूँ। उसके बाद दोस्तों को भी दूसरी वायर को भी हम लगा लेते हैं। देखिए दोस्तों इसको लगाने के बाद हम इसको सीरीज में चेक करते हैं कि आया हमारा ये फैन सही तरह से चलता भी है कि नहीं। देखिए दोस्तों सीरीज बोर्ड की मदद से हम इसको चेक करेंगे। अगर आपको सीरीज बोर्ड नहीं बनाना आता तो मैं आई बटन में अपनी वीडियो का लिंक दे दूँगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा। ये देखिए दोस्तों शॉर्ट चेक करने के लिए किसी भी एक वायर के साथ लगाएं और एक बॉडी के साथ लगाएं। दोस्तों ये वायर शॉर्ट नहीं है, ये फ़ैन। इसके बाद दोस्तों हमने फ़ैन चेक कर लिया, हमारा फ़ैन ठीक है। दोस्तों बारी आ जाती है इसके नीचे वाले हिस्से को हम लगा लेते हैं। दोस्तों सिंपली आपने इसके नीचे वाले इस हिस्से को लगाना है। इसको दोस्तों आपने इस तरह से पकड़ना है और इस जगह रख के आपने इस स्क्रू को अच्छी तरह से टाइट कर लेना है। ये दोस्तों टाइट हो चुका है। दोस्तों उम्मीद है कि आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी और इस आपको कुछ अच्छा सीखने को मिला होगा, नॉलेज आपको मिली होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आपने मेरे चैनल डार इलेक्ट्रिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके साथ मौजूद बेल के आइकन को भी प्रेस कर लें ताकि आपको मेरी नई आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन जल्द से जल्द मिल सके। नई वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान जिंदाबाद।